ये साउंड इफेक्ट और ऑडियो एडिटिंग कैसे करते हैं वो मैं आज बताऊंगी आप लोगों को, ठीक है। तो मैं अपना स्क्रीन शेयर करती हूँ। ओके। अगर जिस किसी का भी माइक ऑन है ना तो वो ऑफ कर ले, ठीक है। ठीक है, मेरा स्क्रीन विजिबल है। हाँ, डाउट बताइए, क्या डाउट है आपका। ओके, स्क्रीन विजिबल है। तो क्या डाउट था आपका, पूछिए। जल्दी पूछिए। और भी किसी का कोई डाउट हो तो वो मुझसे पूछ ले, फिर हम मीटिंग स्टार्ट करते हैं 1 मिनट में, ठीक है। 1 मिनट है आपके पास, जिस किसी का भी डाउट है, कोई डाउट क्लियर करना है, देन वो मुझसे पूछ सकता है। मैं जब एक्सट्रैक्ट ऑडियो कर रहा हूँ तो वीडियो लॉन्ग हो जाएगी, वीडियो छोटा हो जाएगा। मतलब एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं तो जो वीडियो लॉन्ग है, लेकिन वॉइस उसमें कम ही आ रही है, राइट। अर्निंग कैसे होगा कि अर्निंग कैसे होगा। ईयरिंग थोड़ी होता है, अर्निंग होगा। लेकिन टाइप करने में शायद मिस्टेक हो गई। नहीं, ऐसा नहीं होता है। आप एक्सट्रैक्ट करोगे तो जितना वीडियो में आप वॉइस होगा ना, उतना ही आपके एक्सट्रैक्ट में भी ऑडियो नीचे होगा, ठीक है। ऐसा होता नहीं है। आपने या तो वीडियो आपने गलत एक्सपोर्ट की है, या तो वीडियो में उतनी ही वॉइस होगी, लेकिन वॉइस उतनी भी होगी ना तो भी आगे तक ही आपका लाइन जाएगा टाइम लगने के। तो आप चेक कर लीजिएगा एक बार कि आपने वीडियो कौन सा लिया है, ठीक है। तो मैं अभी कैपकट में जाती हूँ। इसको इनहेंस कर लिया था एवरीवन, आप लोगों को पता ही होगा कि कल मैंने वॉइस को इनहेंस कर लिया था, राइट। ये वाला नहीं, ये वाला है, ठीक है। कल मैंने वॉइस को इनहेंस भी कर लिया था। और मैं 3 सीटी, रुके 1 मिनट। वॉइस, ठीक है। हम एक ऐसे इलाके में हैं जहाँ पे हर पर्सन के पास एक साइड हसल होना चाहिए। एआई और सोशल सोशल मीडिया ने मीडिया जब आया है, यहाँ पे हमने कोई साउंड इफेक्ट नहीं लगाया, तो साउंड इफेक्ट लगाने के लिए मैंने बताया था कि हमें ऑडियो पर क्लिक करना है, देन साउंड इफेक्ट्स वाले ऑप्शन पर जहाँ क्लिक करना है, दिस वन, ठीक है। साउंड इफेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद में हम यहाँ पे कोई सा भी साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। मैं भी क्लिक का लगाऊंगी। हाँ, ओके। जल्दी से, मिलने में देर हो जाती है। ये वाला ले लेते हैं, ठीक है। इसका वॉल्यूम कर लेंगे 30 पर, मैंने कल भी बताया था। और सोशल मीडिया ने गेम चेंज कर ठीक दिया है, है। स्लाइड हुआ स्टूडेंट्स है तो यहाँ पे हम एक वूश का ले लेंगे, ठीक है। वूश साउंड इफेक्ट ये वाला भी होता है, ये वाला भी, ये वाला ठीक रहेगा, ठीक है। इसका भी हम 30 पर नहीं, इसका मैं 20 पर करूंगी, ठीक है। है क्योंकि ये क्या जो है वूश वाला स्टूडेंट्स होता है ना, ऑनलाइन इसका वॉल्यूम थोड़ा ज्यादा होता है, तो मैं उसी के अकॉर्डिंग रखती हूँ, ठीक है, वॉल्यूम। तो आप लोग जब वीडियो एडिट करेंगे ना, आपको आइडिया हो कर जाएगा। दिया है। स्टूडेंट्स ऑनलाइन कुछ भी स्टार्ट करके महीने का अच्छा यहाँ पे देखिए लाइट वाला इफेक्ट है, तो यहाँ पे मैं हमेशा शटर डाउन का साउंड इफेक्ट लगाती हूँ, ठीक है। तो मैं शटर यहाँ पे भी होगा, तो मैं सर्च कर लेती हूँ। शटर, सिंपली शटर सर्च करूंगी, और या तो आप कैमरा शटर कर सकते हैं, ठीक है। जैसा भी आपको चाहिए। ये वाला ऊपर ही है, ठीक है। मैं ये वाला ले लेती हूँ। प्लस के आइकन पर दे सकती हूँ कि आपका साउंड इफेक्ट लग जाएगा। इसको 30 पर कर लेती हूँ। जिससे थोड़ा सा पीछे, मैं इसको थोड़ा सा आगे कर लेती करके हूँ। महीने का अच्छा अमाउंट अमाउंट पे जैसे ना हमें कोई मनी का साउंड लगाना है, ठीक है, स्टार्ट मनी करके से महीने का रिलेटेड। अच्छा अमाउंट तो जनरेट कॉइन वगैरह वाला हम लगा देंगे, तो फिर से हमें साउंड इफेक्ट पर जाना है। और सिर्फ मनी सर्च कर लेंगे ना तो भी बहुत अच्छी अच्छे अच्छे साउंड इफेक्ट आ जाएंगे मनी से related। ये वाला, मुझे ये वाला अच्छा लगता है, ठीक लगता है। ये वाला ले लेते हैं।
तो मैं वॉल्यूम कर लेती हूँ 30। महीने का अच्छा अमाउंट है जनरेट ना, कर इतना आ गया ना। स्टार्ट करके रिफ्रेश महीने का कर अच्छा देती हूँ। अमाउंट जनरेट कर रहे हैं, ठीक है, हो सकता है यहाँ पे लेकिन भी मैं फ्यूचर शटर डाउन का ही अनप्रेडिक्टेबल है। हो साउंड सकता इफेक्ट चूज करूंगी, बिकॉज लाइटनिंग वाला जहाँ पे भी आता है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि मैं जहाँ पे लाइटनिंग वाला होता है, आप वहाँ शटर डाउन वाला ही यूज करें, वो थोड़ा अच्छा लगता है। ठीक है, तो आप कह सकते हैं आपको वीडियो का अकॉर्डिंग कैसा साउंड इफेक्ट चाहिए। सो ये वाला भी अच्छा है। ठीक है, इसको मैं 25 देती हूँ। आज जो डिग्री ले रहे हो, तो यहाँ पे है मैं क्लिक का लगाऊंगी, क्लिक का। ठीक है, क्लिक वाला हो साउंड इफेक्ट सकता है कि लगाऊंगी। आप आज मैं जो क्लिक सर्च कर लेती हूँ, क्लिक। यहाँ से आप कुछ भी सर्च करेंगे ना, कोई सा भी साउंड इफेक्ट, आप जब करने लगेंगे ना वीडियो एडिटिंग, तो आपको पता चल जाएगा। ये वाला लेती हूँ। इसका वॉल्यूम 30। यहाँ पे कुछ लगाऊंगी, ठीक है, जल्दी जल्दी ये आप वाला। आज जो डिग्री यहाँ पे ले मैं रहे हैं पॉप का साउंड लगाऊंगी, आप लोग अपने वो अकॉर्डिंग दो कोई तीन सा साल भी के ले बाद सकते हैं, डिमांड में पॉप का। ठीक है, पॉप। ठीक है, ये वाला मुझे अच्छा लगता है, ये वाला यहाँ पे भी अच्छा लगता है। ठीक है, के बाद डिमांड में ना साल के बाद डिमांड में ना हो, इसके यहाँ पे मैं कोई साउंड इफेक्ट नहीं लगाऊंगी, क्योंकि आप बहुत ज्यादा साउंड इफेक्ट हो जाएंगे, और फिर यहाँ पे बहुत जल्दी जल्दी आ रही है क्लिप्स, तो यहाँ पे ज्यादा साउंड इफेक्ट भी मैं नहीं लगाऊंगी, ताकि वो साल के बाद खराब लगे। डिमांड में ठीक है, ना हो, इसके लिए आपके पास एक बैकअप प्लान जरूर होना चाहिए, जो होगी जो होगी यहाँ पे मैं यूज कर सकती हूँ, क्लिप का या बूश का, या जो भी। ठीक है, तो मैं दोनों लगा के देख लूंगी कौन सा चलेगा। पहले शटर देखती हूँ, शटर में क्या है। ये वाला भी लगा सकती हूँ। ये होना चाहिए जो होगी आपकी स्किल। और फिर यहाँ पे आप मैं क्लिक का ले लूंगी। ठीक है, क्लिक का सर्च करने पर सारी चीजें मिल जाती है, तो आप थोड़ा जब स्क्रॉल करोगी चीजों को, तो आपको बहुत अच्छी अच्छी चीजें मिलेंगी। ठीक है, तो आप लोग देख लीजिएगा एक बार। बाकी जो आप जब कोई चीज यूज करने लगोगे ना, वो आपको दिख जाएंगी पहले ही। ठीक है। स्किल बेटा, बेटा, हाँ, ठीक है स्किल जी। होगी आपकी स्किल। और अगर ठीक है, जरूर होना चाहिए जो होगी आपकी स्किल। और अगर आप ठीक बिजनेस है। माइंडसेट रखते हो तो इतना आप लोगों को समझ में आ रहा है ना कि साउंड इफेक्ट कैसे लगाने हैं। अगर आप यहाँ पे कोई का किसी का डाउट है कि साउंड इफेक्ट कैसे लगाने हैं, अभी भी कोई डाउट आ रहा है, तो मुझसे पूछ लीजिए। ठीक है, पहले दिन बोला है, मगर ज्वाइन होने के बाद देखते हैं कितना लगेगा। पहले दिन बोला है, क्या बोला है मुझे समझ में नहीं। मैंने पहले दिन बोला है, किसी और ने आपसे कुछ कहा है? पूरा लिख के दिया करिए प्लीज, मैं कंफ्यूज हो जाती हूँ। यहाँ से आई थिंक पढ़ने थे, सिर्फ स्टेटस लगाने पर अर्निंग। एक मिनट में देखती हूँ। ठीक है, अ, एक बार देख लूँ। नहीं, सिर्फ स्टेटस लगाने से क्यों हो जाएगा? क्योंकि स्टेटस तो आपके घर वाले देखेंगे ना, बाहर वाले तो नहीं देखेंगे। आप स्टोरी डालिए, पोस्ट करिए, अपना एक इंस्टाग्राम पेज बनाइए वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड। ठीक है, कि आप एडिटिंग करते हो, लाइक लोगों को पता भी तो चलना चाहिए। तो जॉब, जॉब, क्या जब जब मुझे समझ में नहीं आ रहा आपने लिखा क्या है। दिस वन, ये मुझे समझ में नहीं आ रहा आपने क्या लिखा हुआ है, पढ़ने में नहीं आ रहा है मुझे। ये भी मुझे समझ से बाहर है। आप लोग एडिटिंग से रिलेटेड चीजें मुझसे पूछ सकते हैं, बाकी किसी का जवाब मैं नहीं दे सकती। ठीक है,
किसमें पहले दिन से पैसे मिलेंगे? आई डोंट नो आप लोग क्या पूछ रहे हैं। देखिए, मैं आप लोगों का एफिलिएट से रिलेटेड कोई सवाल नहीं दे पाऊंगी, ठीक है, क्योंकि मैं इस कंपनी से नहीं हूँ। मैं एक वीडियो एडिटर हूँ, ठीक है, फ्रीलांस वीडियो एडिटर। मैं आप लोगों को सिर्फ स्किल सिखा सकती हूँ, आप लोगों ने कैसे ज्वाइन किया, क्यों ज्वाइन किया है, ठीक है। ठीक है, मैं एफिलिएट से रिलेटेड आप लोगों को कोई सवाल का जवाब नहीं दे पाऊंगी। जो लोग वीडियो एडिटिंग सीखने के लिए इंटरेस्टेड हैं वो मीटिंग में रुके, बाकी लोग लेफ्ट कर सकते हैं, ठीक है। ओके, मैं अभी जो सिखा रही हूँ वो सिखा देती हूँ, क्योंकि मैं इस कंपनी से नहीं हूँ। आई डोंट नो आप लोगों को किसने ज्वाइन कराया है, क्यों ज्वाइन कराया है। मैं सिर्फ वीडियो एडिटिंग सिखाने के लिए आई हूँ, ठीक है। तो और कोई भी सवाल है, या आप लोगों को कोई भी सवाल है, या कुछ पूछना है, या कुछ कहना है, तो आप लोग अपने मेंटोर से कहिए जिन्होंने आपको ज्वाइन कराया है, या आप लोग अपने फाउंडर से कहिए। आई डोंट नो आप लोगों को किसने ज्वाइन कराया है, क्यों ज्वाइन कराया है, ठीक है। और आप लोग जब सीखेंगे तभी कुछ होगा, ठीक है, ऐसे कुछ नहीं होता है। तो जिन लोग वीडियो एडिटिंग सीखना चाहते हैं वो यहाँ रुके, बाकी लोग जा सकते हैं, ठीक है। इतना अच्छा वक्त नहीं आया किसी भी बिजनेस, नहीं आया किसी भी। यहाँ पे भी हम एक साउंड इफेक्ट लगा देंगे, पुश का या कुछ भी, आप क्लिक का, आप कुछ भी साउंड लगा सकते हैं, साउंड इफेक्ट, ठीक है। ये वाला मैं लगा देती हूँ अभी। नहीं आया किसी भी बिजनेस, इतना अच्छा वक्त नहीं आया किसी भी बिजनेस को जीरो ठीक से है, स्टार्ट यहाँ पे करने के हम एक लिए। क्लिक का साउंड इफेक्ट लगा देंगे। डिस्काउंट, ठीक है। लिए करने के लिए याद रखिए, स्किल एक बहुत अच्छी शुरुआत हो सकती यहाँ पे है। भी हम कोई सा शटर वाला या कोई सा भी शटर डाउन वाला इफेक्ट लगा सकते हैं, राइट। ये वाला लगा देते हैं अभी फिलहाल के लिए। दी है जो आगे चलकर फुल सेटअप बन यहाँ जाती पे है। तो, ऑलरेडी साउंड इफेक्ट है, तो मैं यहाँ पे कुछ नहीं तो लगाऊंगी, अगर ठीक है। आप सीरियस है स्किल ये सीखने सारा के लिए, साउंड इफेक्ट लग चुका है, इतना ही इसमें करना होता है, ठीक है। सेकंड, मैंने बताया था कि साउंड इफेक्ट वाला जहाँ सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, तो आप लोगों को इतना समझ में आ गया? आप लोग ये मुझे पहले बता दीजिए, ठीक है। इतना समझ में आ गया? हम्म, अच्छा ठीक है, इतना समझ में आ गया तो मैं आगे का बताती हूँ, ओके। और कल मैंने बताया था कि मतलब टाइम बहुत बच जाएगा एडिटिंग, वीडियो ऑडियो एडिटिंग बताने के बाद। तो मैं की फ्रेमिंग भी बता दूंगी कि की फ्रेमिंग कैसे करते हैं, ठीक है। तो मैं बता देती हूँ, ओके ठीक है। तो मैं फिर से अपना स्क्रीन शेयर करती हूँ, फिर आप लोगों को बता देती हूँ कि क्या करना है। ठीक है, मेरा स्क्रीन विजिबल होगा, हो, ठीक है।
जैसे कि मैंने भी उस दिन बताया था कि जैसे यहाँ बहुत बहुत लंबा गैप हो गया है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे वीडियो व्यूवर्स स्किप कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम की फ्रेमिंग कर सकते हैं, राइट। लेकिन फ्यूचर हम चाहते हैं जब फ्यूचर कहें तो वो थोड़ा सा जूम हो, ठीक है, जूम इन हो, तो हम क्या करेंगे, लेकिन फ्यूचर जैसे ही बोलने वाली ना, अब थोड़ा सा पहले हमें की फ्रेम ऐड करने के लिए हमें क्या करना है, वीडियो को जहाँ जिस क्लिप पे हमें की फ्रेमिंग करनी है उसको सेलेक्ट करना है, तो मैंने इस पार्ट को सेलेक्ट कर लिया है। देन आपको यहाँ पे की फ्रेम का ऑप्शन नजर आएगा, दिस वन, ठीक है, की फ्रेम का ऑप्शन आपको नजर आएगा, जैसे आप की फ्रेमिंग करेंगे वैसे ही, फिर यहाँ पे वैसे ही रहने देंगे आप, थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, जब ये रेड से व्हाइट हो जाएगा ना, तब आप फिर से एक की फ्रेम लगाइएगा और उसको यहाँ पे जूम करिएगा, ठीक है, क्योंकि मुझे यहाँ पे जूम इन चाहिए, ठीक है, जूम चाहिए, ठीक, ठीक है, देखा ऐसे होती है की फ्रेमिंग, ठीक है। और फिर यहाँ पे एक ग्राफ ऐड करेंगे ना, ग्राफ ऐड करने के लिए आपको क्या करना है, आप इन दोनों की फ्रेम्स के बीच में एकदम टाइमलाइन को रोकिए, फिर ये वाला जो आपको साइन दिख रहा है ना, इसको बोलते हैं ग्राफ, ठीक है। आप जैसे ही ग्राफ पर टच करेंगे ना, अभी मैंने वीपीएन ऑन नहीं किया है इसलिए ये दिखा रहा है, मैं वीपीएन ऑन कर लेती हूँ, 1 सेकेंड। ये देखिए ग्राफ की हमें करना है, ईज आउट क्यों विन फॉर डाउन, ठीक है, ईज इन कुछ भी आप यहाँ पे जो प्रीफेमिंग आपको ठीक लग रही है ना, ऐसे देखिए ये स्मूथली ऊपर आएगा, अभी ये ऐसे ही जूम हो रहा था, लेकिन जब आप ग्राफ ऐड कर दोगे ना तो स्मूथली ऊपर आएगा, ठीक है, ऐसे लगाना है। तो नहीं बजाइए, क्या है, ठीक है, फिर ग्राफ हम ऐड करेंगे, तो हम ये वाला ग्राफ ले लेते हैं, ईज आउट वाला, ठीक है। फिर से यहाँ पे जैसे हमें की फ्रेमिंग करनी है, तब आकर आपके पास जैसे ही कह रहे हैं वहाँ पे हमें यहाँ पे फिर एक की फ्रेम ऐड करना है, मैं चाहती हूँ यहाँ पे फिर जूम हो, ठीक है, ऐसा, जैसे ही वाइट हो गया मैंने दूसरा की फ्रेम ऐड किया और इसको थोड़ा सा जूम कर दिया अलग, ऐसे आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं, आपको कितना जूम चाहिए, ठीक है। फिर यहाँ बीच में हम टाइमलाइन को रोकेंगे और ग्राफ को ऐड कर लेंगे, ठीक है, ऐसे में क्वाइट आउट का, ऐसे की फ्रेमिंग करनी है। तो आपको की फ्रेमिंग करना आया कि की फ्रेमिंग कैसे करनी है एवरीवन, की फ्रेमिंग करना आ गया ना कि कैसे की फ्रेमिंग करनी है, ठीक है, ओके, ठीक है, इतना समझ में आ गया, अब हम लोग फिर से करते हैं, ठीक है। और
फिर से मैं अपना स्क्रीन शेयर करती हूँ, ठीक है। और भी कुछ बता देते हैं, एक मिनट। मैंने स्टार्ट कर दी, ठीक है। आज हम इस वीडियो को पूरा कर देंगे, ठीक है, ताकि मुझे कल सिर्फ एक ही चीज, दो चीज बतानी रहे, ताकि कल हमारी क्लास एंड हो जाएगी, ठीक है। ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। ठीक है, आज फिर हम लगा देंगे, आप यहाँ पे हमें लगाना है नीचे बैकग्राउंड म्यूजिक, ठीक है। बीजीएम लगाएंगे तो उसके लिए हमें ऑडियो पर क्लिक करना है। फिर हमें साउंड पर क्लिक करना है, ठीक है, साउंड पर। यहाँ से आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हो, आपको जो भी चीज, जो भी साउंड आपको यूट्यूब से वगैरह से लेने हैं। जैसे यहाँ पे मैंने सर्च की नशीद, ठीक है। जैसे ये वाला, ठीक है। लेकिन आप सुन रहे होंगे कि इस वीडियो का जो वॉइस है ना, वो मतलब जो बोल रही है ना, वो नहीं सुनाई दे रहा है इस वीडियो, इस सॉन्ग के चक्कर में, सॉरी, नशीद के चक्कर में, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इसका वॉल्यूम कम करना है, कि बस लगे कि हाँ बैकग्राउंड में कुछ साउंड सॉफ्ट सा म्यूजिक है, ठीक है। लेकिन हमें उसकी लिरिक्स को नहीं सुनाना है। तो हम कर देंगे इसको 10 पे, आप कर सकते हैं 10 पे करके देखेंगे। हम एक ऐसे इरा में हैं जहाँ पे हर पर्सन के पास एक साइड हसल हाँ, होना 10 पे चाहिए। 3 लग रहा है, ठीक एआई है। और सोशल मीडिया ने तो इतना गेम हम कर चेंज कर देंगे, दिया ठीक है। है। ऐसे यहाँ पे हम इसको कर देते हैं, ठीक है। बाकी का पार्ट हम स्प्लिट करके डिलीट कर देंगे, क्योंकि हमें तो इतना ही चाहिए। आप अपना देख लीजिए कि कैसा एडिट हुआ वीडियो। हम एक ऐसे इरा में हैं जहाँ पे हर पर्सन के पास एक साइड हसल होना चाहिए। एआई और सोशल मीडिया ने गेम चेंज कर दिया है। स्टूडेंट्स ऑनलाइन कुछ भी स्टार्ट करके महीने का अच्छा अमाउंट जनरेट कर रहे हैं। लेकिन फ्यूचर अनप्रडिक्टेबल है। हो सकता है कि आप आज जो डिग्री ले रहे हैं वो 2-3 साल के बाद डिमांड में ना हो। इसके लिए आपके पास एक बैकअप प्लान जरूर होना चाहिए, जो होगी आपकी स्किल। और अगर आप बिजनेस माइंडसेट रखते हो तो ट्रस्ट मी, हिस्ट्री में भी अभी तक इतना अच्छा वक्त नहीं आया किसी भी बिजनेस को जीरो से स्टार्ट करने के लिए। याद रखिए, स्किल एक बहुत अच्छी शुरुआत हो सकती है जो आगे चलकर फुल सेटअप बन जाती है। तो अगर आप सीरियस है स्किल सीखने के लिए तो पिन कमेंट पढ़िए, क्योंकि ठीक है, ऐसा होता है। जैसे ये बोल रही है, आप लोगों ने देखा होगा वीडियोस में कि टेक्स्ट चलते रहते हैं, ठीक है, कैप्शन लिख लिख के आते हैं, ठीक है। वो कैसे होते हैं, उसके लिए आपको टेक्स्ट के ऑप्शन पर जाना रहता है, ठीक है। दिस वन, टी जो लिखा हुआ है ना टेक्स्ट, यहाँ पे आपको जाना होता है। अब इसको आप टच करेंगे ना, सेलेक्ट करेंगे, तो यहाँ पे बहुत सारे आपको ऑप्शन दिखाई देंगे, ऐड टेक्स्ट का, सॉरी, ऐड टेक्स्ट का, ऑटो कैप्शन का, स्टिकर्स का, ड्रॉ का, ठीक है। हमें कहाँ पे जाना है, हमें वहां पे जाना है ऐड टेक्स्ट पर, ठीक है। ऐड टेक्स्ट पर जब हम क्लिक करेंगे ना, यहाँ पे जैसे आपको कुछ भी लिखना है, जो ये बोल रही है वही लिखेंगे, कुछ भी क्यों लिखेंगे। हम एक ऐसे हमें कैसे एरा में वो ये बोल रही, ठीक है। तो हम लिखेंगे, हम एक, ठीक है। तो यहाँ पे मैं फॉन्ट, फॉन्ट के जब सेक्शन में आएंगे ना आप, तो यहाँ पे बहुत सारे आपको फॉन्ट मिल जाएंगे, तरह तरह के, आप कोई सा भी ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ट्रू फ्लैट, ट्रू फेट, सॉरी, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे आपको फॉन्ट्स मिल जाएंगे अच्छे अच्छे से, ठीक है। तो अब जब यहाँ पे आप थोड़ा सा इस लाइन को स्क्रॉल करेंगे ना, यहाँ पे एलिगेंट का आपको एक ऑप्शन नजर आएगा। यहाँ से आप बहुत अच्छे अच्छे फॉन्ट ले सकते हैं, दिस वन, ठीक है। ये वाला मेरा ऑल टाइम फेवरेट रहता है, मैं ज्यादातर यही यूज करती हूँ, ठीक है। और एक और होता है, आप ये वाला भी यूज कर सकते हैं, ये वाला, ये वाला, ठीक है, मेरी, ये वाला, और ये वाला, ठीक है। तो आप लोग इससे ले सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग कोई सा भी फॉन्ट ले सकते हैं। उसके बाद में स्टाइल पे हम जब जाएंगे ना, तो यहाँ से आप उसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं भी एक अच्छा सा फॉन्ट ले लूँ,
लाइक अपने अकॉर्डिंग जो मुझे लेना है, ठीक है, ये वाला ले लिया। हमें एक ऐसे पूरा सेंटेंस लिख लेती हूँ मैं, एक सेकेंड। हमें एक ऐसे एरा में है, मैं दूसरी लाइन में लिखूंगी, उसको थोड़ा अट्रैक्टिव बनाऊंगी, ठीक है। जैसे इसको मुझे कलर नहीं करना है, इसको मैं सिर्फ व्हाइट पे रहने दूंगी। यहाँ पे आप स्टाइल अपना चेंज कर सकते हैं कि आपको कैसा चाहिए, ऐसा चाहिए, ऐसा शेडो वाला चाहिए, ऐसा चाहिए, ठीक है, कैसी आउटलाइंस चाहिए आपको। मुझे ये वाला पर्सनली मैं लेती हूँ, आप लोग भी ये यूज करिए, ये वाला ज्यादा प्रोफेशनल प्रीमियम लगता है, ठीक है। तो आप लोग ये ले सकते हैं, ठीक है। अभी जैसे मुझे इसको व्हाइट ही रखना है, फिर मैं चलिए लिखूंगी दूसरा टेक्स्ट। हम एक हम एक ऐसे जो इन्होंने बोला है ना, यहाँ पे मैं इसको रहने दूंगी। फिर यहाँ पे मुझे एनिमेशन भी लगाना है कि टेक्स्ट थोड़ा एनिमेट होकर आए, ठीक है, ऐसे नॉर्मली नहीं आना चाहिए, हम एक ठीक है, इतना। हम एक ऐसे इरा में हैं। हम एक ऐसे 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 जब ये बोल चुकी, मैंने यहाँ पे भी टाइमलाइन को रोक दिया, फिर से मैं ऐड टेक्स्ट पे करूंगी ताकि गड़बड़ ना हो। टाइम टू टाइम सारे टेक्स्ट हैं, ठीक है, एरा में है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अपना फॉन्ट चेंज करूंगी, तो मैं यहाँ पे चूज करूंगी हैंड राइटिंग वाला कुछ फॉन्ट, ठीक है, हैंड राइटिंग वाला कोई फॉन्ट चाहिए मुझे, जैसे कि ये वाले, ये वाला, ठीक है, ऐसे कुछ लेना है मुझे। अगर हैंड राइटिंग नहीं अच्छा लगेगा तो मैं दूसरा ले लूंगी, राइट। ये वाला अच्छा लग रहा है मुझे, ठीक है, ब्रश वाला, ये वाला मुझे अच्छा लगता भी है। मैं फिर से स्टाइल में जाऊंगी, इसका स्टाइल वही रहने दूंगी, इसका कलर चेंज कर दूंगी येलो, ठीक है, येलो। और हाँ, वीडियो में जब आप फॉन्ट यूज करें तो एक चीज का ख्याल रखिए, या तो आप येलो टेक्स्ट लीजिए, ऐसे तो कलर बहुत सारे हैं, लेकिन येलो और रेड और ऑरेंज ये अटेंशन ग्रैब करते हैं, ठीक है। तो आप अगर येलो या रेड और ऑरेंज यूज करते हैं ना तो बहुत अच्छा है। बाकी ये कलर बहुत सारे होते हैं और अच्छे भी होते हैं, तो आप कोई सा भी चूज कर सकते हैं। इरा में हैं। एरा में है, या यहाँ इरा से में कोई हैं। सा भी आप ले सकते हैं, ठीक है, फिर इरा में वाला हैं। या ऐसे थ्रो आउट वाला, इरा में हैं जहाँ जैसा आपको चाहिए, या तो ऐसा टाइपिंग लिया, इरा में हैं। ठीक है, जो रिव्यू व्यू हो के टाइप के हो, ठीक है, ऐसा भी ले सकते हैं। इरा में हैं जहाँ पे इसकी ड्यूरेशन भी हम यहाँ से कम कर सकते हैं, जैसे मैंने 1.8x पर किया तो देखिए ये लेट आएगा, इरा में हैं ठीक है। जहाँ पे हर दूसरा पर्सन के वीडियो चालू हो गया, इतना लेट आया है, इसीलिए ड्यूरेशन भी हमें सेट करनी पड़ती है। मैं भी 0.5 करूंगा, इरा में ठीक है, एरा में है। तो ये पूरा मेरी वीडियो के अकॉर्डिंग ही आगे, क्लिप के अकॉर्डिंग, देखिए क्लिप एंड होने वाली थी, ठीक है, तो मैंने वैसी ड्यूरेशन रखी, मेरी क्लिप एंड होने से पहले मेरा टेक्स्ट विजिबल हो जाए। आपको ये तो समझ में आ गया, राइट। हम एक ऐसे इरा में हैं जहाँ पे हर पर्सन के पास एक साइड हसल होना चाहिए। टेक्स्ट वाला भी आपको समझ में आ गया होगा, राइट। तो टेक्स्ट वाला समझ में आ गया। ठीक है, आपको इतना समझ में आ गया, राइट। ठीक है, तो टेक्स्ट आप ऐसे ऐड कर सकते हैं। फिर बाकी यहाँ पे एक और चीजें मैं बता दूं, मैं भूल गई, वो बता दूं। फिर फिर हम मीटिंग एंड करते हैं, ठीक है। कल मैं बता दूंगी कि आप अपना पोर्टफोलियो कैसे बिल्ड करेंगे और बिफोर और आफ्टर रील कैसे एडिट करेंगे, ठीक है। तो ये वाला, यहाँ पे एक आता है एड टेक्स्ट पर जब क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पे टेम्पलेट का ऑप्शन आता है, दिस वन, ठीक है, टेम्पलेट का ऑप्शन, ठीक है, ये वाला, ठीक है, ये इसमें देखिए टेम्पलेट्स ही चल रहे हैं, ठीक है। ये सारे टेम्पलेट्स है, मतलब आप वीडियोस में देखते होंगे ऐसे टेम्पलेट्स यूज होते हैं, राइट। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे टेम्पलेट्स मिल जाएंगे तरह तरह के, ठीक है, ऐसे ऐसे, मतलब आप कैसा भी यहाँ पे ले सकते हो, क्लासिक चाहिए, न्यू चाहिए, व्लॉग के लिए चाहिए, या रील्स के लिए चाहिए, या सोशल मीडिया के लिए चाहिए, व्लॉग्स के लिए चाहिए, तो यहाँ पे है, ठीक है। तो मतलब आप किसी भी तरह का वो ले सकते हो यहाँ से टेम्पलेट, ठीक है। टेम्पलेट बना बनाया भी आता है आपको, टेक्स्ट एडिट करने की जरूरत नहीं है, टेक्स्ट ऑटोमेटिकली एडिट रहता है यहाँ पर। इस वन, ठीक है, देखिए कितना अच्छा लग रहा है सारा चीज़।
ठीक है, तो आप यहाँ से कोई सा भी ले सकते हैं, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ से आप टेम्पलेट ले सकते हैं, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी ले सकते हैं यहाँ से। मैंने सारी चीजें आप लोगों को बता दी हैं। और बाकी चीजें जो आपको डिटेल में जाननी है वो आप पर्सनली सीख सकते हैं, ठीक है। तो मैं बताइए, आप लोगों को इतना समझ में आ गया, राइट? सभी को इतना समझ में आ गया, राइट? कैपकट में ही मिलेगी, क्या करना है, कुछ नहीं करना है, कैपकट में ही मिलेगी। जो भी वॉइस आप रिकॉर्ड कर रहे हो ना, वो कैपकट में ही होगी। आप मुझे ये बताओ कि आप ऑडियो फॉर्म में रिकॉर्ड कर रहे हो या वीडियो पूरा शूट करते हो, लाइक मतलब वीडियो ऑन करके उसमें वॉइस रिकॉर्ड करते हो, कैसे करते हो? या फिर कैपकट में ही जैसे मैंने बताया था वैसे रिकॉर्ड करते हो, ऑडियो रिकॉर्ड करते हो? तो आप डिवाइस के सेक्शन में जाती है ना, जाते हो ना डिवाइस के सेक्शन में? हाँ, तो पहले ही वॉइस रिकॉर्ड करते हो ना, तो आपको डिवाइस में मिलेगी, ठीक है। डिवाइस के ऑप्शन ऑप्शन में जाइए, और वो जो ऑडियो आपने बनाई है ना, उसमें कुछ भी नंबर रहते हैं, 0, 5, 2, 5, कुछ भी नंबर रहते हैं, ऑटोमेटिकली उसमें नंबर रीनेम होते हैं, ठीक है। वो नंबर आप देख लीजिए कि आपका ऑडियो जो आपने रिकॉर्ड किया है वो किस नंबर से है, बस उसी में जाकर सर्च करिए, वो नंबर से आपका ऑडियो आपको मिल जाएगा, ठीक है। ओके, आपको उस नंबर से मिल जाएगा उसमें ऑडियो, तो ऑडियो ऑडियो आपको ज्यादा पहले। ठीक है, तो फिर मैं कल बता दूंगी कि आप बिफोर और आफ्टर रील कैसे एडिट करोगे। नहीं तो आपके फिर पर्सनल कोई इशू होगा, क्योंकि ऐसा नहीं होता है, जितने भी आपके उसमें वॉइस होंगे ना वो सारे आपको विजिबल होंगे। सर्च करिए आप अपना। स्टोरेज भी, कभी कभी स्टोरेज प्रॉब्लम भी होता है, आपके फोन में स्टोरेज प्रॉब्लम तो नहीं है ना? क्योंकि कैपकट स्टोरेज प्रॉब्लम की वजह से रुक भी सकता है, ठीक है, चलता है वो सही से वर्क नहीं करता है। अभी तक मुझे तो ऐसा कोई प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ा है। उसके लिए आप स्प्लिट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे जहां पे आपको जैसे मैंने अभी पूरा लगाया तो मैंने उसका पूरा ही वॉल्यूम 10 पे कर दिया, ठीक है। लेकिन अभी आपको चाहिए कि 10 सेकेंड तक वॉल्यूम कम रहे, बाकी 20 सेकेंड के बाद से वो वॉल्यूम ज्यादा हो जाए। तो 10 सेकेंड पे जहां तक आपको वॉल्यूम कम चाहिए ना, वहां तक स्प्लिट कर दीजिए, उसके बाद में जो आगे का पार्ट है उसका वॉल्यूम जाके बढ़ा दीजिए, सिंपल। हाँ, तो वॉइस रिकॉर्डर डाउनलोड किया है तो वो तो और बढ़िया है, उससे आपको मिल जानी चाहिए थी, क्यों में नहीं मिल रही है वो मुझे नहीं पता, लेकिन उसमें जितनी भी आप वॉइस रिकॉर्ड करोगे ना वो सारी होंगी। ऐसा तो नहीं हुआ है कि आपका जो वॉइस आपने रिकॉर्ड किया वो सेव ना हुआ हो? मोस्ट वेलकम। मोस्ट वेलकम। और जिन लोगों को भी देखिए, जितने भी यहाँ पे एफिलिएट्स वाले बैठे हैं ना, उनको मैं एक चीज बता दूं, एफिलिएट इजी नहीं होता है लेकिन मुश्किल भी नहीं है, ठीक है। एफिलिएट के लिए अब मुझे नहीं पता आपके मेंटोर ने आपसे झूठ बोला है क्या किया है, आई डोंट नो, ठीक है। लेकिन अगर आपने एफिलिएट के लिए ज्वाइन किया है ना, तो आप मीटिंग्स को अटेंड करिए। अदरवाइज मीटिंग्स आप अटेंड नहीं कर पा रहे तो आप एफिलिएट को छोड़ दीजिए, फ्रीलांस पर फोकस करिए, ठीक है। फ्रीलांस खराब चीज नहीं है, आप फ्रीलांसिंग बहुत इजली अच्छे से कर सकते हो। हाँ, पहले शुरुआत में थोड़ी मेहनत लगती है। मैं जिस कंपनी में हूँ ना, ठीक है, तो मैं दूसरी कंपनी हूँ, मैं ना नाम नहीं लूंगी, ठीक है। मैं पर्सनल ब्रांडिंग करने नहीं आई हूँ, राइट, यहाँ पे। तो मैं नाम नहीं लूंगी, ठीक है। मैंने भी, मुझे शुरुआत में जब मैंने, आप लोग डिमोटिवेट मत होइए, ठीक है, जब मैंने शुरुआत में ज्वाइन किया था ना,
तो मुझे भी ऐसा लगा था कि लाइक मेरे साथ फ्रॉड हो गया है, मैंने पैसे वेस्ट कर दिए। क्योंकि यहाँ पे तो एफिलिएट की बात हो रही है, मेरे पास तो लीड ही नहीं आ रही है, लीड्स ही नहीं आ रही, मैं कैसे एफिलिएट करूंगी। और मेरे साथ तो फ्रॉड हो गया है। और फलाना ढिमकाना, मैंने बहुत कुछ सोचा, राइट, सबके दिमाग में आता है, क्योंकि शैतान तो सबके ही दिमाग में होता है, ठीक है। तो मैंने भी बहुत कुछ सोचा था कि फ्रॉड हो गया है, ठीक है, लेकिन फ्रॉड नहीं है। ठीक है, फ्रॉड नहीं है, वो लोग भी एफिलिएट ही कर रहे हैं जिन्होंने आपको ज्वाइन कराया है। तो लेकिन झूठ बोल रहे हैं, ये गलत बात है, ठीक है। मैंने एफिलिएट नहीं किया है, ठीक है। नहीं, मैं अपने इंस्टाग्राम आईडी यहाँ पे मेंशन नहीं कर सकती, सॉरी। एक और बात, कि आप लोग सोचते हैं कि फ्रॉड करा दिया, नहीं, अगर आपसे झूठ बोल रहे हैं तो वो गलत चीज है। मैंने एफिलिएट छोड़ दिया है, ठीक है। मैंने एफिलिएट शुरू से नहीं किया, मैंने आज तक एफिलिएट नहीं किया है, ठीक है। क्योंकि इसलिए नहीं किया है, क्योंकि जो लोग सीख नहीं पाते वो ये सोचते हैं कि मेरे साथ फ्रॉड हो गया है। फ्रॉड नहीं होता है, लेकिन सीख नहीं पाते हैं, तो वो सोचते हैं फ्रॉड कर लिया गया मेरे साथ। तो मैंने एफिलिएट इसीलिए नहीं किया, और मैंने फ्रीलांस ज्वाइन कर लिया। फ्रीलांस जब मैंने ज्वाइन किया ना, तो मैंने फिर, मुझे उसमें भी टाइम लगा, मैंने 2 महीने तक वीडियो एडिटिंग सीखी, ठीक है। सीखी, मैंने किसी दूसरे को ब्लेम नहीं किया। क्योंकि मुझे भी पता था कि आप सिलाई भी सीखते हो या किसी चीज का काम करते हो, तो वो भी आपको ड्राइविंग ही आप सीखते हो, तो आपको 15-20 दिन, 1 महीना तो लग ही जाता है, ठीक है। सबकी अपनी अपनी वो होती है, जिसकी स्किल अच्छी होती है वो जल्दी सीख जाता है, जिसका माइंड नहीं अच्छा होता है उसको थोड़ी देर लग जाती है, ठीक है। लेकिन आप किसी भी स्किल को सीख रहे हो तो प्रॉपर 3 महीने तो आपको देने ही है, लेकिन मुझे 2 महीने में आ गया। मैं भी बिगनर हूँ, मैं बहुत ज्यादा प्रोफेशनल लेवल पर एडिटिंग नहीं करती हूँ, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं अच्छा earn कर लेती हूँ महीने का। घर बैठने से तो अच्छा है कि मैं अच्छा महीने का अर्निंग कर लेती हूँ, ठीक है। मैं प्रॉपर नहीं बताऊंगी, लेकिन जिस फोन से मैं एडिटिंग कर रही हूँ वो मैं हर महीने अफोर्ड कर सकती हूँ, ठीक है। तो मतलब ये कहने का है कि आप दूसरे को ब्लेम मत कीजिए, आप सीखिए। किसी भी, अगर आप एफिलिएट नहीं कर पा रहे हो, लीड्स नहीं मिल रही हैं, आप फेसबुक एड्स रन करवाने के भी आपके पास पैसे नहीं, क्योंकि सही बात है, हम लोग ज्वाइन करते हैं तो उसके बाद में पैसे लगा के ज्वाइन भी करते हैं, फिर पैसे लगा के एड्स भी रन करवाओ, फैमिली प्रेशर भी होता है कि अभी तो पैसे लगाए थे फिर क्यों पैसे लगा रही हो, राइट। तो इसमें भी प्रॉब्लम होता है कि आप एड्स भी रन नहीं करवा सकते हो, ठीक है। तो एड्स रन नहीं करवा सकते हो, तो आप ऐसा करो कि आप किसी स्किल पर ध्यान दो, ठीक है। फिर उसके ऊपर, स्किल्स के ऊपर आपको इंस्टा पर, यूट्यूब पर भी बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी जो आपको बहुत अच्छी अच्छी चीजें गाइड करते हैं, ठीक है, बहुत अच्छे से गाइड भी करते हैं। अगर मैं नहीं भी कमा पाती हूँ तो एटलीस्ट महीने का 10,000 अर्न कर लेती हूँ, ठीक है। अगर मैं ज्यादा वर्क नहीं भी कर पाती हूँ। अब आप लोगों को क्लियर हो गया, ठीक है। तो आप लोग स्किल पर ध्यान दीजिए, अगर आप लोग एफिलेट नहीं कर पा रहे, और एफिलेट बुरी चीज नहीं है अगर आप लोग, लेकिन हाँ, झूठ मत बोलिए प्लीज, क्योंकि कोई कैसे आप लोगों को पैसे लगा रहा है आप लोग नहीं जानते हो, ठीक है। आप लोगों को भी, आपने पैसे लगाया होगा, किसी से लिया होगा, या घर में बात की होगी। घर में भी कन्विंस करने में बहुत टाइम लगता है और बहुत हिम्मत चाहिए होती है। कैसे कन्विंस करूँ कि 8,000 4,000 पे करना होता है, तो ये छोटी रकम तो नहीं होती, लाइक वेस्ट करने के लिए तो इतनी रकम बहुत है, ठीक है। तो किसी को ब्लेम मत कीजिए, अगर आपको एफिलिएट करना है एफिलिएट कीजिए, अगर आपको फ्रीलांसिंग करनी है तो आप किसी स्किल को पकड़ लीजिए, एक मेंटोर को पकड़ लीजिए, उनसे गाइडेंस लीजिए, ठीक है। मैं, इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम तो बहुत अच्छा आप लोगों के लिए एक प्लेटफॉर्म है, ठीक है, हम लोगों के लिए, सबके लिए। इंस्टाग्राम से ही मुझे क्लाइंट्स मिले थे, ठीक है। मैंने अपना इंस्टाग्राम पेज बिल्ड किया, ठीक है, वहाँ पे एडिटेड वीडियो डाली, ठीक है। मैं फेसलेस वीडियो डालती हूँ, फेस वाला कुछ कुछ भी नहीं है। हाँ बिल्कुल, आपको लाने की जरूरत नहीं है, वही तो कह रही हूँ, आप स्किल अच्छी करो। आप लोग महीने का बहुत अच्छा अर्न कर सकते हो, अगर आपने किसी एक स्किल को पकड़ लिया और उसको रट डाला, सीख लिया, ठीक है। मुश्किल नहीं, मुश्किल होता है थोड़ा शुरुआत में, ठीक है। आपको अपना दिन रात एक कर दोगे ना, 2 महीने, अगर आप दिन रात एक कर दोगे तो एक ही महीने में सीख जाओगे। अगर आप दिन दिन दे रहे हो तो आप 2 महीने में सीख जाओगे। सिर्फ कुछ कुछ घंटे दे रहे हो तो 3 महीने तो प्रॉपर लगेंगे ही, ठीक है। तो ऑल द बेस्ट गाइस, कल मिलते हैं, मैं आप लोगों को कल बता दूंगी कि आप लोगों को बिफोर और आफ्टर रील कैसे एडिट करनी है, जो आप इंस्टाग्राम पे डाल सकते हो। और आपको अपना इंस्टाग्राम भी कैसे बिल्ड करना है, राइट, ठीक है। तो मैं कल बता दूंगी, और आप लोग, ठीक है, इम्प्लीमेंट करिए, और इंशाल्लाह आप सब लोग भी अर्निंग करेंगे, ठीक है। अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम।
नहीं, वही तो मैं बता रही हूँ ना, आप लोग अगर प्रॉपर टाइम देंगे तो 2 महीने में सीख जाएंगे, ठीक है। अगर आप लोग 2-3 घंटे दे रहे हैं दिन में, तो 3 महीने तो 3 महीने में तो पूरा पक्का आप अच्छे से एडिट करने लगेंगे, ठीक है। जी, मैं कल बता दूंगी कि आपको कैसे वर्क करना है, ठीक है। बाकी तो आपको फ्रीलांसिंग सीरीज भी आ रही है ना, वो फ्रीलांसिंग के बारे में बताएंगी आपको, फ्रीलांसिंग कैसे करनी है। बाकी मैं अभी आपको स्किल सिखा दूंगी। बाकी आपकी फ्रीलांसिंग की भी वीडियो कोर्स आपका आ रहा है, रिकॉर्ड हो रहा है आई थिंक। ओके, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। क्या गुजारिश? किसकी गुजारिश? किस चीज की गुजारिश कर रही हैं आप शहनाज? अच्छा, दुआ की गुजारिश, राइट। हाँ, ठीक ठीक ठीक। जी, दुआ है। ठीक है, आप सब भी तो मेरा याद रखिएगा, ठीक है। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरन कसीरा। अल्लाह हाफिज।